बदलते हुए मौसम के साथ खांसी सर्दी होना ये तो आम बात हो गई है। बहुत लोगों के फेफड़े में क्या होता है ना कि बलगम जम जाता है और वो जल्दी ठीक नहीं होता है। तो आज हम आपको ऐसा घरेलू नुस्खा बताएंगे जो कि आप बिल्कुल भी फिट हो जाएंगे। तो आपको करना क्या है, आपको ले लेना है शहद। शहद में काली मिर्च का जो दरदरा कूट के ले लेना है हमें। इसको आपको क्या करना है, गले पे रात को सोने से पहले लगाना है और इसको पूरा रात तक छोड़ देना है। और सुबह आपको गर्म पानी में कपड़े को डाल के गला को पोंछ लेना है। उसके बाद आप इसमें नमक डाल के इसको खा भी सकते हैं। आप दोनों में से किसी जो आपको सुविधा लगे आप उसके अनुसार कर लीजिए, आपका खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगा।